हेलो गाइस, Hi guys! आज हम नए वीडियो के साथ आ गए हैं। ये है कृषांक। आज इसने नए नए खिलौने लेकर आया है अपने बैग में भर के। चलो कृषांक, बैग खोल के दिखाओ। आज कौन कौन से टॉय लेके आए हो? सब नए नए टॉय लेके आए आज कृषांक। देखते हैं कौन कौन सा टॉय है। ओह, ये कौन सा टॉय है? Get first! ये रेड बस है। हाँ, कौन से कलर का है? कौन सा कलर है? रेड बस, रेड बस है। Get first! ये रेड बस है। हाँ हाँ, इसमें 4 टायर है। वाह, ये तो डबल डेकर बस है रेड कलर का। वेरी नाइस। रख दो इधर, इधर टेबल पे रख दो। हाँ चलो, अभी और निकालो और देखो बैग में कौन सा है। कौन सा टॉय है? वाह, ये तो रेसिंग कार है। ये कौन से कलर का है? Get color! रेड कलर। और उस पर ड्राइवर भी है। दिखाओ, ड्राइवर दिखाओ। हाँ, अच्छा आगे से दिखाओ, दिखाओ गाड़ी। हाँ, ये तो कार है, रेसिंग कार। वाह, इसका भी 4 टायर है। ये तो येलो कलर का है और रेड कलर का है। वेरी नाइस। ओके, रख दो। हाँ, अब दिखाओ अगला कौन सा गाड़ी है। ओह, ये तो नया खिलौना लाया है कृषांक ने। वाह, ये क्या है? कौन सा गाड़ी है? Bus! बस, कौन से कलर का बस है? Get color! रेड कलर का डबल डेकर बस। ये काफी बड़ी बस है। वाह, इसको चला कर दिखाओ, इसका टायर चलाओ। वेरी नाइस। ओके, रख दो। और देखो अगला कौन सा है खिलौना। अगला गाड़ी दिखाओ, तुम्हारे पास कौन सा है? वो ये क्या है? Motorcycle! मोटरसाइकिल। वाह, कौन से कलर का है ये? Get color! ग्रीन कलर। वेरी नाइस। इसमें 2 टायर है। वाह, इसको घुमा के दिखाओ, घुमा के दिखाओ। हाँ, इसे। वाह, चलो रख दो। चलो, अब कौन सा खिलौना है दिखाओ। ओह, वेरी नाइस। ये कौन सी गाड़ी है? कौन सा कार है? Car! कौन सा कार? Monster car! मॉन्स्टर कार। वाह Car! वाह, ये तो रेड कलर का है। इसका टायर कितना बड़ा बड़ा है। वाह, वेरी नाइस। ओके, रख दो टेबल पे। और दिखाओ कौन सा गाड़ी है तुम्हारे पास। सब नए नए गाड़ी लेके आए हो। ओ वाह, ये कौन सा गाड़ी है? Fire door! फायर ट्रक। वाह, कितना बढ़िया है ये फायर ट्रक। ये तो रेड कलर का फायर ट्रक है। इसमें 6 टायर है। Jesse color! हाँ, 1 2 3 4 5 6 टायर। वाह, वेरी नाइस। रख दो। और दिखाओ, और कौन सा गाड़ी है? वाह, ये क्या है? ये तो स्पोर्ट कार है। तो go car है? हाँ, उसको आगे से दिखाओ। वाह, ये तो कार है, स्पोर्ट्स कार। What car? हाँ, ये कौन से कलर का है? Red color! ग्रे कलर। वेरी नाइस। वाह, इसमें 4 टायर है। कितना बढ़िया दिखता है ये। वेरी नाइस। रख दो। चलो, अभी कौन सा गाड़ी है दिखाओ। अभी कौन? वाह, ये कौन सी गाड़ी है? कौन सी गाड़ी है कुशांग? एम्बुलेंस। कौन से कलर का है? White color! वाइट कलर। वाह, इसका पीछे से डोर खोलो, ओपन करो डोर। इसका दरवाज़ा खोलो। हाँ, खोल के दिखाओ, लाओ देखूं कैसा है अंदर। ओह, ऐसा है। हाँ, इसके अंदर तो इसके अंदर पूरा हॉस्पिटल जैसा। वाह, वेरी नाइस। ये तो एकदम असली जैसा दिख रहा है। एम्बुलेंस एकदम रियल जैसा दिख रहा है। वाह, कितना बढ़िया है ये। बंद करके इसका डोर रख दो।
यहाँ पे रख दो ना, टेबल पे रख दो। अब अगला कौन सा गाड़ी है दिखाओ। ओ ये क्या है? ऑटो रिक्शा। ऑटो रिक्शा। कौन से कलर का है? ऑटो कलर ग्रीन कलर। हाँ येलो कलर और ग्रीन कलर। इसके 3 टायर हैं, 3 व्हीलर है ये ऑटो रिक्शा है। वेरी नाइस। ओके रख दो। अब दूसरा दिखाओ, कौन सा गाड़ी है तुम्हारे पास? और गाड़ी नहीं है? नहीं है। फिनिश हो गया ना? ओके चलो अब सब ये सब गाड़ी हम वापस बैग में रखेंगे। सबसे पहले कौन सा गाड़ी रखोगे? ऑटो रिक्शा। वेरी नाइस। फिर मॉन्स्टर कार, हाँ उसको भी रख दो। हाँ अभी कौन सा गाड़ी रखोगे? ओह स्पोर्ट्स कार, ग्रे कलर का स्पोर्ट्स कार। और अभी बाइक। ये कौन सा है? फायर ब्रिगेड, रख दो, रेड कलर का है। और ये है एम्बुलेंस, वाइट कलर का एम्बुलेंस। और ये है रेसिंग कार, रेड कलर का रेसिंग कार। और ये है रेड बस, डबल डेकर रेड बस। ये छोटा रेड बस है। और ये भी डबल डेकर रेड बस है, ये बड़ा बस है। वाह वेरी नाइस। ओके सब गाड़ी बैग के अंदर आ गया है। ओके फ्रेंड्स, वीडियो अच्छा लगा होगा तो लाइक कर देना, चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब भी कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय बाय।